अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से ये दुआ है कि वो आपको और हमें अपनी फ़िज़्ज़ो-मान में रखें और खुशो आबाद रखें और हम सब के लिए आसानियाँ फ़रमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी रमज़ान की चंद तैयारियाँ। अगर हम ये तैयारियाँ कर लेते हैं रमज़ान से पहले तो हमें बहुत ही आसानी हो जाती है और जो लोग ज़्यादा बिज़ी रहते हैं उनके लिए ये प्रिपरेशन बहुत ही आसानी करेगी रमज़ान में। रमज़ान में हमने इबादत करनी होती हैं तो खलल नहीं आएगा। कुछ चंद तैयारियां करने से हमारे लिए आसानी हो जाएगी इफ़्तार बनाने में, सहरी बनाने में। और ये कुछ चंद तैयारी मैं आपके साथ शेयर करूंगी और फिर आगे चल के मैं बाकी तैयारियां भी आहिस्ता आहिस्ता आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ स्टार्ट करते हैं लहसुन और अदरक के पेस्ट से। यहाँ पर मैंने लहसुन ले लिया है और अदरक ले लिया है। जितनी आपको चाहिए आपने उस हिसाब से ले लेनी है अदरक और लहसुन। और इनको अब मैं छील लूँगी दोनों को। अगर आपके पास देसी लहसुन है तो वो आप ले लीजिएगा, उससे और भी अच्छा टेस्ट आता है, खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। लेकिन मेरे पास नहीं था तो मैंने वो चाइना वाला लहसुन ही लिया है और इसको मैंने छील के अच्छे से वॉश करना है। अदरक को भी छील के कट कर लेंगे छोटे पीसेस में और इनको वॉश कर लेंगे अच्छे से। फिर मैं इनको ऐड करूँगी जग में, ब्लेंडर वाले जग में इसको ऐड करेंगे और फिर इसको हमने पीसना है ऑयल के साथ। कुकिंग ऑयल जो हम घर पर यूज़ करते हैं या ऑलिव ऑयल भी आप ले सकते हैं। अच्छी क्वालिटी का आपने ऑयल लेना है। उसको हम ऐड करेंगे, कोई पानी इसमें नहीं जाएगा। लिक्विड की जो हमने लिक्विड ऐड करना है वो हमने ऑयल ही ऐड करना है और यहाँ पे ऑयल जाएगा। इतना आपने ऑयल ले लेना है कि जिसमें ये पिस जाएं अच्छे से, दोनों चीज़ें ब्लेंड हो जाएं। बहुत अच्छे से पेस्ट बनाना है, बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बनना चाहिए। इससे ये है कि ये बहुत ही बेस्ट मेथड है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बिल्कुल भी कलर जो है चेंज नहीं होगा। अदरक और लहसुन का काला कलर बिल्कुल भी नहीं होगा। बिल्कुल ऐसा ही कलर रहेगा जैसा कि अभी आपको नज़र आ रहा है। कोई भी आपने जार ले लेना है, एयर टाइट जार ले लीजिए और उसमें आपने इसको भर के रख लेना है। फ्रिज में आपने रखना है, फ्रीज़र में नहीं रखना। फ्रिज में रख के आप इसको 1 माह के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ज़्यादा बना सकते हैं। मैंने आपके साथ ये शेयर किया है जो तरीका कि ऐसे आप पीस कर, वैसे भी आम हालात में रमज़ान के अलावा भी आप 1 माह के लिए ये आप पेस्ट बनाकर रख सकते हैं। बहुत ही आसानी हो जाती है इससे। तो ये देखें जी, इस तरह से मैंने इसको जार में ऐड कर दिया है इस पेस्ट को। अब बंद करके आपने फ्रिज में रख लेना है और 1 माह पूरा आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब आ जाते हैं हरी चटनी की तरफ। तो यहाँ पर मैंने 1 गड्ढी लिया है धनिया हरा और 1 गड्ढी लिया है पुदीना और 6 से 7 आपने तीखी वाली हरी मिर्चें ले लेनी है। अच्छे से आपने इनको साफ़ कर लेना है पुदीने को। बहुत सारे लोग लहसुन भी ऐड करते हैं इस चटनी में, लेकिन मैं नहीं ऐड करती। ज़ीरा वगैरह ये चीज़ें ऐड करते हैं, लेकिन मैं हरी चटनी में सिर्फ़ ये तीनों चीज़ें ऐड करती हूँ और दही मिक्स किया तो हरी चटनी आपकी ज़बरदस्त सी तैयार हो जाती है। अच्छे से आपने ताज़ा सा आपने लेना है धनिया पुदीना, फ्रेश लेना है ताकि चटनी आपकी बहुत ही अच्छी बने और इसका कलर चेंज ना हो। तो वो हम इसमें ऐड करेंगे आगे चल के। जो इसमें चीज़ हम ऐड करेंगे वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अच्छे से पत्तियाँ हमने तोड़नी है, साथ-साथ थोड़ी-सी इसकी डंडियाँ भी रहनी चाहिए। इससे अच्छी खुशबू और टेस्ट आता है। बिल्कुल आपने पत्तियाँ नहीं लेनी धनिये की। तो इसको मैं मोटा-मोटा सा कट कर लूँगी और पुदीने की भी इसी तरह से हमने पत्तियाँ और थोड़ी-थोड़ी सी डंडियाँ हमने ले ली हैं ताकि अच्छे से खुशबू आए पुदीने की भी। और यहाँ पर जी अच्छे से हमने इन सब चीज़ों को वॉश कर लेना है और मिर्चों के भी हम ये जो डंडियाँ हैं वो उतार देंगे। आपने तीखी वाली मिर्चें लेनी है। अगर आप अच्छी सी तीखी वाली चटनी चाहते हैं तो अपने हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं मिर्चें। तो यहाँ पे अब जग में ये सारी तीनों चीज़ें जो है वो मैं ऐड कर दूँगी और ये देखें ये बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है पुदीने की। तो बहुत फ्रेश दोनों चीज़ें हमें मिली हैं। तो ये इसमें जग में चली जाएँगी, तीनों चीज़ें हम ऐड कर देंगे और नमक इसमें जाएगा हस्बे ज़ायक़ा। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। मैंने 1 टीस्पून के करीब नमक ऐड किया है इसमें। ये देखें इस तरह से हम ये तीनों चीज़ें ऐड कर देंगे। चटनी तो रमज़ान में रोज़ाना ही बनती है और ये आप ज़्यादा सी ढेर सारी बनाकर सेव कर लें तो बहुत आसानी होगी। अब नमक इसमें चला गया है, 1 टीस्पून के करीब मैंने नमक ऐड किया है और थोड़ा-सा पानी ऐड करेंगे थोड़ा-थोड़ा करके कि जिसमें ये ब्लेंड हो जाए, अच्छे से पिस जाए। इतना आपने थोड़ा-थोड़ा करके पानी को ऐड करते जाना है और इसका पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। बहुत अच्छे से हमने इसका बारीक सा पेस्ट तैयार करना है ताकि चटनी बिल्कुल स्मूथ सी हमारी तैयार हो जाए। और इसको आप फ्रीज़ करेंगे, जैसे भी आप चाहें फ्रीज़ कर सकते हैं। छोटे-छोटे से शॉपर जो मिलते हैं उसमें भी आप ऐड कर सकते हैं और इसका कलर जो चेंज ना हो इसके लिए मैं 1 लीमू लूँगी और उसका मैंने रस निकाला है वो इसमें ऐड करूँगी। आप मेरे पास 1 था, आप 2 भी ऐड कर सकते हैं इतनी चटनी में। तो ये ऐड करेंगे, इससे कलर बहुत ही ज़बरदस्त रहेगा चटनी का। जब आप इसको फ्रीज़ करेंगे, जब आप निकालेंगे, चटनी बनाएँगे, दही में मिक्स करेंगे तो बिल्कुल भी ऐसा ही पता चलेगा कि जैसे ये फ्रेश अभी तैयार हुई है। तो यहाँ पे ये मेरे पास मोल्ड रखे हुए हैं, चॉकलेट मोल्ड। तो मैं जो है इसको ऐड करके जमा लूँगी।
आप जैसे चाहें इसको, जो भी आपके पास छोटी-छोटी कटोरियाँ हैं या कप केक वाली ट्रे है, कुछ भी आपके पास है या आइस क्यूब वाली जो ट्रे मिलती हैं वो है, तो उनमें भी आप इनके क्यूब बना के रख सकते हैं। जितने छोटे या जितने बड़े आपको चाहिए हैं उतने आपने बना लेने हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने आपको दिखाने के लिए ये वाला मोल्ड भी लिया है। दूसरे मोल्ड में मैं अब ये सारा भर दूँगी चटनी को, और 5 से 6 घंटे के लिए हम फ्रीज़र में रखेंगे ताकि अच्छे से ये जम जाएँ। जब ये जम जाएँगी तो फिर निकाल के हमने ज़िप-लॉक बैग्स में भर लेना है और जितनी आपको ज़रूरत हो आपने चटनी को ले लेना है और यूज़ कर लेना है। बहुत ही आसानी रहती है। जब रमज़ान में पता हो कि चटनी बिल्कुल तैयार है, दही में मिक्स करना है, तो बहुत ही दिल खुश हो जाता है कि अब तो कोई मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पर जी ये मैं फ्रीज़र में छोड़ूँगी। तो ये देखें जी 5 से 6 घंटे मैंने रखा है। ये ओवरनाइट भी आप रख के इनको अच्छे से जमा लें। ये देखें कितनी ज़बरदस्त ये चटनी हमारी जम गई है। और ये छोटे क्यूब्स भी हैं, अगर छोटी आपको थोड़ी ज़रूरत है तो छोटे क्यूब्स ले लें या 2 से 3 क्यूब्स ले लें आप, अगर ज़्यादा ज़रूरत है तो। तो ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त ये जमी हुई है हमारी चटनी जो है। तो अब इसको हमने निकाल लेना है। आराम से ये निकल रही है क्योंकि ये अच्छे से जम चुकी हैं। तो अब इसको मैंने निकाल के तो ये ज़िप-लॉक बैग ले लिया है, इसमें भर दें, या आपके पास एयर टाइट जार या कोई भी आप एयर टाइट बॉक्स कुछ भी किसी में भी आप इसको रखना चाहें रख सकते हैं। और आपने इसको फ्रीज़र में ही रखना है, फ्रिज में नहीं रखना। तो यहाँ पर ये देखें इसको मैंने अच्छे से भर लिया है। जितनी ज़रूरत होगी उतनी निकालेंगे, दही मिक्स करेंगे और अच्छे से हमारी ये चटनी बनकर तैयार हो जाएगी। खुशबू बहुत ही अच्छी फ्रेश खुशबू आ रही है, बहुत ही ज़बरदस्त पुदीने की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये देखें तैयार है ये हमारी चटनी। तो ये हमने फ्रीज़र में रख देनी है। यहाँ पे मैंने ले लिया है 1.25 किलो मैंने लिया है मैदा। अगर आप कप्स में देखें तो मैंने 10 कप लिए हैं मैदे के, और अच्छी तरह से मैंने इसको 2-3 दफ़ा मैंने इसको छान लिया है ताकि ये लाइट हो जाए। और अच्छी क्वालिटी का आपने मैदा लेना है, फ्रेश मैदा। और 3 टेबलस्पून भर के मैं इसमें ऐड कर रही हूँ इंस्टेंट ड्राई ईस्ट, और 4 टेबलस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी चीनी, और 1 टीस्पून भर के मैंने अच्छी तरह से हीप जो होता है चम्मच उस तरह मैंने, या सवा चाय का चम्मच आप ले सकते हैं, नमक। इन सब चीज़ों को करेंगे मिक्स। चीनी जो है वो ईस्ट को जो है राइज़ होने में मदद देती है, इस वजह से भी डाली जाती है ब्रेड्स में। और यहाँ पर जी मैं ले रही हूँ आधा कप कुकिंग ऑयल, कोई सा भी आप ऑयल ले सकते हैं सरसों के ऑयल के अलावा। और यहाँ पर जी 1 कप मैंने लिया है दूध, नीम गर्म दूध आपने लेना है। दूध जो है इसको अंदर से सॉफ्टनेस देगा, बहुत ही अच्छी खुशबू देगा, इस वजह से दूध ऐड कर रही हूँ। और बाकी का हमने जी नीम गर्म लेना है पानी। पानी आप हस्बे ज़रूरत लेंगे और स्पैचुला की या किसी भी चम्मच की मदद से मिक्स करेंगे। पहले ही आप हाथ से ना मिक्स करें क्योंकि मैदा जो है वो हाथों पर चिपकना शुरू हो जाता है। तो स्पैचुला की मदद से मिक्स करेंगे इतनी देर के लिए कि जब तक कि ये सेटल ना हो जाए। फिर उसके बाद हाथों की मदद से बहुत अच्छे से हमने मसलते हुए इसकी एक बहुत ही अच्छी सी सॉफ्ट डो हमने तैयार कर लेनी है। और डो तैयार करनी है, तकरीबन 10 मिनट तक इसको अच्छी तरह से मसलना है। ये देखें बहुत अच्छे से हम इसको मसलेंगे। इतनी देर के लिए मसलना है कि जब तक ये बिल्कुल मुलायम सी हमारी डो है, नरम सी तैयार ना हो जाए। ये देखें बहुत ही अच्छे से इसको मसलते जाएंगे। ये देखें कितनी सॉफ्ट है ये डो। और अगर आपके हाथों के साथ चिपके तो थोड़ा-थोड़ा ऑयल आप लगाते जाएँ अपने हाथों पे ताकि आपको मुश्किल ना हो। 1 से 2 मिनट और मैं इसको थोड़ा-सा मसलूँगी। बहुत ही आसान रेसिपी है ये, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप ज़रूर ट्राई करें और आप इस तरह से तैयार कर लें रमज़ान से पहले। तो जब आपका जी चाहे, बच्चे रोज़े रखते हैं और बच्चों का जी चाहता है ऐसी चीज़ों के लिए, कभी-कभी हम समोसे पकौड़े खा-खा कर तंग आ जाते हैं, तो ऐसी चीज़ें खाने को जी चाहता है। तो आप ये जल्दी से अंदर से जो फ्रीज़ किए हुई चीज़ें निकालें और झटपट पिज़्ज़े अपने तैयार कर लें। तो ये मैं एक बाउल में ऑयल मैंने लगा लिया, उसमें ट्रांसफ़र कर रही हूँ डो को, और तकरीबन 1 से डेढ़ घंटा लग जाएगा हमारी डो को राइज़ होने में। और थोड़ा-सा ऑयल का हाथ में ऊपर लगा दूँगी ताकि ऊपर से ड्राई ना हो हमारी ये जो डो है। और ठंड है तो इतना टाइम लग जाएगा, 1 से डेढ़ घंटा लग जाएगा इसको राइज़ होने में। साइड पे रख देंगे किसी भी गर्म जगह पे। और अब यहाँ पर मैं अपनी चिकन तैयार कर लूँगी। मैंने 1 किलो चिकन ली है और बोनलेस चिकन है ये। इसका मैं बहुत अच्छे से मैं छोटे-छोटे क्यूब्स बना लूँगी। और चिकन जो है आपने वो भी अच्छी लेनी है, बहुत बड़ी मुर्गी ना हो, दरमियाना सा अगर दरमियानी मुर्गी हो उसका आप गोश्त लें, वो बहुत ही टेस्टी बनता है, अच्छा बनता है। और इसी रेसिपी से अगर आप चाहें तो आप इसका कीमा भी बनाकर उस तरह से भी पिज़्ज़ा के लिए आप मैरिनेट करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये क्यूब्स मैंने कर लिए हैं तैयार, और अब मैं इसको मैरिनेट करूँगी चिकन को। 1 किलो चिकन है हमारी, बहुत अच्छे से मैंने क्यूब बना लिए हैं, और इसमें अब मैं ऐड करूँगी मसाले। तो यहाँ पे मैंने जी 2 टेबलस्पून भर के ले लिया है, कोई भी किसी भी ब्रांड का आप टिक्का मसाला ले लें। इससे एक तो चिकन बहुत ही अच्छी टेंडर हो जाती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और 2 खाने के चम्मच भर के मैं ले रही हूँ सुर्ख लाल मिर्च। अगर आप चाहें तो 1 चम्मच आप चिली फ्लेक्स ले लें और 1 चम्मच पिसी हुई मिर्च ले लें। आधा टीस्पून मैं इसमें लूँगी नमक। नमक हाथ रोक के मैं ले रही हूँ क्योंकि सोया सॉस हमने ऐड करना है, उसमें भी नमक होता है। 1 खाने का चम्मच मैं ऐड करूँगी इसमें सफ़ेद सिरका, और 1 खाने का चम्मच मैं ऐड करूँगी सोया सॉस। सोया सॉस से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। और यहाँ पर जी ये चिली सॉस है, इसे मैं ज़रूर ऐड करती हूँ, बहुत ही अच्छी खुशबू और बहुत ही अच्छा इसके साथ टेस्ट हो जाता है। ये मैं तकरीबन 1 से डेढ़ खाने का चम्मच ऐड कर रही हूँ।
सब चीज़ों को कर लेंगे मिक्स। चिकन को आपने वॉश करके छलनी में डाल देना ताकि ये अच्छे से खुश्क हो जाए, पानी ना हो इसमें। यह आपने ज़रूर ख़्याल रखना है इस बात का। और 2 खाने के चम्मच भर के मैं ले रही हूँ लहसुन का पेस्ट, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी और ये हो गई जी हमारी मैरिनेशन कंप्लीट। अच्छी तरह से इन सब चीज़ों को कर लेंगे मिक्स और फिर मैं इनको जो है ज़िपलॉक बैग्स में भर के रख लूँगी, इतने कि जितनी हमें छोटी-छोटी क्वांटिटी में मैं रखूँगी ताकि जितना हमें चाहिए हम एक बैग निकालें और हम ये जो है इस्तेमाल कर लें अपनी चिकन। ये देखें जी, इस तरह से मैंने छोटे बैग लिए हैं ये, ताकि एक पिज़्ज़ा के लिए अगर बड़ा हम बना रहे हैं उसके लिए एक काफ़ी हो, अगर मिनी बना रही हैं तो उनके लिए 10-15 अगर हम बना रहे हैं तो उसके लिए ये चिकन काफ़ी हो। इस तरह से मैंने ये बैग्स जो हैं तो तैयार कर लिए हैं। ये देखें, इस तरह से हम इसको तैयार कर लेंगे सारे बैग्स को। और यहाँ पर जी ये मैंने तैयार कर लिए हैं। बहुत ही अच्छी चिकन, ये बहुत ही अच्छी टेंडर हो जाती है, बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आती है, बहुत ही मज़े की बनती है ये। और जी वो हमारे हो गए जी फारग। जो चिकन है उसको साइड पे करेंगे, फ्रिज में रख देंगे, फ्रीज़र में। और यहाँ पर जी अब डो हमारी देखें कि तकरीबन 1.5 पौने 2 घंटे में ये हमारी डो जो है बहुत ही अच्छी सी राइज़ हो गई है और बहुत ही नरम और सॉफ्ट, बहुत ही अच्छी डो हमारी तैयार हुई है। अब हमने क्या करना है कि इसकी एयर जो है वो हमने सारी निकाल देनी है। अच्छी तरह से इसको मसलते हुए हमने पंच करते हुए इसको ले आना है अपनी जगह पे। दोबारा से हम इसको अपनी जगह पे ले आएंगे अच्छी तरह से मसलते हुए। और बहुत ही सॉफ्ट जो है ये देखें हमारी डो ये तैयार हुई है। अब मैं जो है इसके छोटे-छोटे बना लूँगी पेड़े। जितना आपने पिज़्ज़ा बनाना है उस हिसाब से आपने पेड़े बना लेने हैं। कोई भी आप मैदे का जब काम करते हैं उसको रेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी होता है। और ये देखें, इस तरह से मैं पहले पेड़े बना के रख लूँगी ताकि इनको रेस्ट मिल जाए और मुझे बेलने में आसानी हो। देखें जी, इस तरह से मैं ये बहुत अच्छे से अब ये बेल रहे हैं क्योंकि रेस्ट मिल गई है हमारे पेड़ों को। इस तरह से मैं अब बेल के बहुत अच्छे से तो मैं इनको प्लेटों में या किसी भी ट्रे में आप इनको रखते जाएंगे ताकि थोड़ा सा टाइम इनको मिल जाए, 10 से 15 मिनट के ये फूल जाएं। ये देखें जी, इस तरह से ये बेलते हुए मैं इनको, ये देखें अब ये हमारी तैयार है रोटी। तो प्लेट में मैंने ऑयल लगा लिया है ताकि उठाते हुए हमें कोई मुश्किल ना हो। ये हमारी एक तैयार हो गई है। इसी तरह से मैं ये बना लूँगी। जितने आपने थोड़े बड़े बनाने हैं वो बना लें। ये देखें, इस तरह से मिनी पिज़्ज़े जो है उनकी कटिंग करूँगी। कोई सा भी आप कटर ले सकते हैं। ये मैंने इस तरह का लिया, कोई गिलास के साथ, कटोरी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप चाहें तो इस तरह से आप इनकी शेप बना सकते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त। अच्छा, मिनी पिज़्ज़े जो हैं वो और भी मज़े के लगते हैं, बहुत ही सॉफ्ट मज़े के, और ज़ाया होने का भी कोई ख़दशा नहीं होता। रमज़ान में ये होता है कि ज़्यादा आइटम्स होते हैं तो ये होता है कि छोटी-छोटी चीज़ें ही हों। अगर 4-5 चीज़ें हों तो वो थोड़ी-थोड़ी ही बंदा खा सकता है। और ये देखें जी, ये अब ये मैंने कटिंग कर ली है। कुछ मैं फ्राई पैन में आपके साथ बनाना शेयर करूँगी और कुछ मैं ओवन में बेक कर लूँगी। इनको हाफ़ डन हमने करना है, ये जो हम बेस बना रहे हैं। ये जो बचा है उसका फिर मैं एक बॉल बना के रख लूँगी। और ये और मैंने कट कर लिए हैं। ये मैं ओवन में जो है ये आपको बेक करके बताऊंगी। ये ट्रे में मैं लगा रही हूँ तेल को, मैंने तेल के साथ मैंने इस ट्रे को ग्रीस कर लिया है और ये सारी जो मैंने रोटियां बनाई हैं इसके ऊपर मैं इनको सेट कर दूंगी। ये देखें जी, ये मैंने सेट कर ली हैं। और किसी भी जो है कांटे की मदद से आपने इनमें प्रिक कर लेना है ताकि ये बहुत ही अच्छे से अंदर तक बेक हों, सोगी ना हो। ये देखें, इस तरह से आप ज़रूर जब भी आप पिज़्ज़ा बनाएं आप ये ज़रूर किया करें। छुरी की मदद से या फोक की मदद से आपने इस तरह से प्रिक कर लेना है ताकि अंदर तक इनकी जो है कुकिंग हो जाए। तो अब मैं बनाऊंगी जी कटोरियाँ बनाऊंगी, इनकी कप्स बनाऊंगी। और पिज़्ज़ा कप्स बहुत ही अच्छे लगते हैं, दिखने में भी एक डिफरेंट चीज़ होती है, मज़े की लगती है डिफरेंट चीज़ें। ये मैंने कप की ट्रे ले ली है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप कोई भी छोटी छोटी कटोरियाँ ले सकते हैं, तो उनके ऊपर आप इस तरह से इनको सेट कर सकते हैं। मैंने ऑयल से इनको अच्छी तरह से ब्रश किया है और ऊपर मैं इनको आप सेट कर रही हूँ। ऑयल आपने अच्छे से लगाना है ताकि इनको निकालने में फिर हमें कोई मुश्किल ना हो। ये देखें, दबाते हुए सारी साइडों से हमने इसको सेट कर लेना है। बहुत ही मज़े के लगते हैं पिज़्ज़ा कप्स, एक डिफरेंट चीज़ लगती है, बच्चे खुश हो जाते हैं। तो बच्चों को तो रोज़ाना ही कोई ना कोई नई चीज़ चाहिए होती है। ये देखें जी, इस तरह से मैं ये सेट कर लूँगी सारी रोटियों को और इन पर भी मैं इस तरह से प्रिक कर लूँगी कांटे की मदद से ताकि अच्छे से अंदर तक ये जो हमारे कप्स हैं ये तैयार हो जाएँ। अगर आपके पास छोटी ट्रे हो तो या कटोरियों में आप कर रहे हैं तो फ्राई पैन में भी आप ये कर सकते हैं, लेकिन मैं ओवन में कर रही हूँ। तो ये देखें जी, मैंने फुल टेम्परेचर रख के तो मैंने इनको सिर्फ 4 से 5 मिनट मैंने इनको बेक किया है। अब ये हाफ़ डन हो गई हैं हमारी, जो जितने भी बेस हैं ये हाफ़ डन हो गए हैं। अब सिर्फ हमने जब हमने इनको बनाना है तो सिर्फ हमने 10 मिनट के लिए इनको बेक करना है तो हमारे पिज़्ज़े तैयार हो जाएंगे। इसी तरह से ये कप्स भी जो हैं ये तैयार हो गए हैं।
आराम से आपने इनको जो है निकाल लेना है। जो हमने ऑयल ब्रश किया उसकी मदद से ये बहुत ही अच्छे से निकल आते हैं ये कप्स। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हुए हैं सारे कप्स हमारे। ये देखें जी, पीछे से भी ये देख लें, हाफ़ डन ये हमारे हो चुके हैं। जितना इनको फूलना है, जितना अंदर से पकना है वो हो चुके हैं। तो बाकी जो है हमने बनाने हैं तो 10 मिनट के लिए इनको बेक कर लेना है। तो यहाँ पर जी अब मैं बना रही हूँ फ्राई पैन में, आपको बनाना बताऊँगी कि हमने किस तरह से इनकी ये जो है हाफ़ डन हमने इनको करना है। ये जो बड़े जो मैंने बनाए थे इस तरह से हमने इसके ऊपर रख देना है और मीडियम जो है हमने इसका रखना है टेम्परेचर और प्रिक इस तरह से कर लेंगे और ढक देंगे ऊपर से तकरीबन 3 से 4 मिनट में। ओवन से जल्दी ये जो फ्राई पैन में है ओवन से जल्दी ये बन जाएगा। मेरे तकरीबन 4 मिनट लगे हैं। तो ये देखें अब ये तैयार है बिल्कुल। बिल्कुल लाइट ये बेस जो है हमारी बिल्कुल लाइट तैयार हुई है पिज़्ज़ा की। ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त ये तैयार हुए हैं, डिफरेंट लुक है। ये देखें ये जो मिनी पिज़्ज़ा हैं वो हमारे तैयार हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत आसान रेसिपी है जो मैंने आपके साथ शेयर की है। तो अब जी इनको हम करेंगे पैक। ये बड़े पिज़्ज़ा की जो बेस है वो तैयार है। अब हमें इनको फ्रीज़ करने के लिए पैक करना है। एक तो तरीका ये है कि बटर पेपर मैंने कट कर लिए हैं और एक दूसरे के ऊपर मैं रख के इस तरह से तो इनको मैं ज़िपलॉक बैग्स में जो है वो रख दूँगी। तो इस तरह से भी आप रख सकते हैं, जैसे चाहें आप इनको फ्रीज़ कर लें। सिर्फ़ ये है कि एक दूसरे के ऊपर ना रखें क्योंकि जब फ्रीज़ होंगे उसके बाद ये है कि ये कई दफ़ा चिपक जाते हैं तो एक दूसरे के साथ चिपके ना। तो इस तरह से मैं इनको रख दूँगी इस तरह से। ये देखें बटर पेपर आपने ऊपर अच्छी तरह से सेट कर देना है। इस तरह से भी आप रख सकते हैं। एक टाइम में आप निकालें 7 से 8 या 10 जितने भी आपको चाहिए उतने आप मिनी बेस अपनी निकाल लें और पिज़्ज़ा तैयार कर लें। और एक तरीका ये है कि एक ही सिंगल लेयर में मैं इनको ज़िपलॉक बैग्स में इस तरह से सेट कर दूँगी। इस तरह से भी ठीक है। ये देखें जी, बहुत अच्छे से ऊपर से आपने लॉक कर देना है इसको। इसी तरह से जो बड़ी बेस मैंने तैयार की है वो मैं 2-2 जो है वो रखूँगी, एक के ऊपर बटर पेपर लगा के तो दूसरी उसके ऊपर इस तरह से रख देंगे ताकि ये चिपके ना आपस में। क्योंकि ये जो बैग्स हैं बड़े हैं तो एक-एक मैं इसमें नहीं रख रही, 2 आ रहे हैं तो मैं 2 ही इसमें सेट कर रही हूँ। ऊपर से अच्छी तरह से लॉक कर दिया है मैंने इस तरह से। ये देखें सेट हो गए हैं। कप्स भी मैं सिंगल लेयर लगा दूँगी कप्स की। बहुत ही मज़े के बनते हैं ये पिज़्ज़े, आपने ज़रूर ट्राई करने हैं, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। ये देखें जिस तरह से इनको भी मैंने सेट कर दिया है। तो अब हम इनको कर देंगे जी फ्रीज़। 1 माह के लिए हमें कोई फ़िक्र नहीं है और आम हालात में भी मैं जैसा कि आपको पहले बोल चुकी हूँ, आप लंच बॉक्स के लिए बच्चों के लिए बनाएँ, कोई मेहमान आ गए हैं, झटपट आप अपने पिज़्ज़े जो है वो तैयार कर सकते हैं। ये सारी पैकिंग जो है ये हमारी तैयार हो गई है और उठाने में बहुत ही लाइट है ये, बहुत ही अच्छी हमारी डो तैयार हुई थी और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये देखिए जिस तरह से ये सारे बैग्स जो हैं वो मेरे तैयार हैं और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करना है। तो मैंने 1 चाय का चम्मच ले लिया है लहसुन कुटा हुआ और 2 से 3 टेबलस्पून मैंने ले लिया है ऑयल। और जो है लहसुन की खुशबू आने तक हम इसको सौटे कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। तो अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ चिकन का कीमा 1 पाव। कीमा शामिल करने के बाद हमने इसको अच्छी तरह से हिलाते रहना है ताकि ये कीमा जो चिकन का कीमा है ये बहुत जल्दी जुड़ जाता है। तो अच्छी तरह से हम इसको हिलाते जाएंगे इस तरह से सारी साइडों से ताकि ये जुड़े ना, इकट्ठा ना हो जाए। और यहाँ पर अब कीमे का कलर चेंज हो गया है तो मैं स्पाइसेस शामिल करूँगी। 1 खाने का चम्मच सूखा धनिया ले लिया है मैंने और 1 चाय का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला और 1 ही चाय का चम्मच पिसी हुई सुरख मिर्च शामिल कर रही हूँ। और नमक आप हस्बे ज़ायक़ा शामिल करें। मैंने 1 चाय का चम्मच लिया है और अब अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लेंगे। 1 से 2 मिनट के लिए इसको भूनेंगे हम अच्छी तरह से। थोड़ी सी मैं इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ, अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें। और यहाँ पर मैं 1 चाय का चम्मच शामिल करूँगी चिली सॉस, ये भी ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें वरना इसकी ज़रूरत नहीं है इतनी ख़ास। तो अब यहाँ पर मैंने 2 किस्म की कैबेज ली हुई है तो ये मैं शामिल करूँगी, अगर आप चाहें तो गाजर भी ले सकते हैं। अच्छी तरह से इनको मिक्स करना है हमने, पकाना बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि फिर ये जो कैबेज है वो सोगी हो जाएगी तो हमें सोगी नहीं करनी है। तो यहाँ पर मैंने रोल पट्टी ले ली है, लई बना ली है मैदा थोड़ा सा लेकर। तो अब मैं इसके रोल तैयार करूँगी। इस तरह से मैं स्टफिंग शामिल करूँगी।
टाइट करके हम इसको थोड़ा रोल करेंगे और इस तरह से लई लगाएंगे और टाइट करते हुए ही हम इसको रोल कर देंगे। ये देखें, ये रोल हमारा तैयार है। और इसी स्टफिंग से मैं कुछ समोसे भी तैयार करूंगी। इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे और समोसा पट्टी की, रोल पट्टी की मैं वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ अपने चैनल पर। अगर आपको मेरी रेसिपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी लिंक, आप ज़रूर देखें। बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़े की यह समोसा पट्टी बनती है जो हम घर पर तैयार करते हैं। और यहाँ पर हमारा समोसा भी तैयार हो गया। इस तरह से मैं अपने रोल और समोसे तैयार कर लूँगी। अब मैं बनाऊंगी माश की दाल के बड़े। तो इसके लिए मैंने एक पाव दाल ली थी और इसको मैंने भिगो दिया 4 से 5 घंटों के लिए। अच्छी तरह से धो के आप इसको भिगो दें। और अब मैं इसको ब्लेंडर में शामिल करूंगी और 1 चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ मैं इसमें और 1 चाय का चम्मच शामिल करूंगी बेकिंग पाउडर। इससे बहुत ही अच्छे से ये फूल जाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके इसको ब्लेंड करेंगे। नमक मैं शामिल नहीं कर रही हूँ क्योंकि जब हम इसको भिगोएंगे, अपने जो बल्ले हैं हमारे, इनको भिगोएंगे तो उस वक्त मैं नमक शामिल करूंगी। थोड़ा सा पानी शामिल करके इसको अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे। इतना पानी शामिल करें कि ये ब्लेंडर जो है वो चल जाए। और ये देखें, ये हमारी जो मिक्सचर है दाल का वो बिल्कुल तैयार है। अच्छी तरह से हमने इसको इतना ब्लेंड करना है कि ये बिल्कुल लाइट हो जाए। ये बैटर जो हम तैयार कर रहे हैं बल्लों के लिए, ये देखें ये बिल्कुल लाइट हो गया है। बहुत ही ज़बरदस्त ये तैयार हुआ है हमारा मिक्सचर। और थोड़ा सा ऑयल लूँगी फ्राई पैन में, तो इस तरह से हाथ से डालूंगी, आप चाहें तो चम्मच से डालें। इस तरह से मैं सारे बल्ले डालती जाऊंगी। मीडियम आंच हमने रखनी है, बहुत लो नहीं रखनी क्योंकि ये दाल के बल्ले हैं तो ये ऑयल अब्जॉर्ब बहुत ज़्यादा करते हैं। ये देखें ये बहुत ही अच्छे फूले हैं। कुछ ये कि हमने ब्लेंड अच्छा किया है और बेकिंग पाउडर की वजह से भी ये बहुत अच्छे फूलते हैं। अब हम साइड इनकी चेंज कर लेंगे और अच्छी तरह से इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखें अब ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो अब मैं निकाल लूंगी इनको। इनको अच्छी तरह से ठंडा करके फिर हम बैग्स में इनको डालेंगे। ये आपने ज़रूर ख्याल रखना है। ये देखें ये ठंडे हो गए हैं, मुकम्मल तौर पर ठंडे हो गए हैं। ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। ये आप ज़रूर बनाकर फ्रीज करें। और बेसन के बल्ले भी मैं बना चुकी हूँ, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी, आप ज़रूर देखें। वो भी बहुत ही मज़े के बनते हैं, इंस्टेंट बनते हैं। और आप जिप लॉक बैग्स में मैं इनको पैक कर दूंगी। फ्रीज होने के लिए इनको रखूंगी। और जब भी आप इनको इस्तेमाल करेंगे तो आपने गर्म पानी लेना है, उसमें थोड़ा सा नमक शामिल करना है, सुर्ख मिर्च शामिल करनी है, जीरा शामिल करना है और 10 से 15 मिनट के लिए आपने इनको भिगो देना है। और उसके बाद आपने हल्के हाथ से इनको निचोड़ कर तो आपने इनको यूज़ करना है दही बल्लों के लिए। तो यहाँ पे अपनी ज़रूरत के मुताबिक आप पैकेट बना लें अपने। इस तरह से ये देखें एक जो बैग है वो मेरा तैयार हो गया। इसी तरह से मैं सारे तैयार कर लूँगी। ये देखें ये अब एक बैग मेरा तैयार हो गया। मैं बना रही हूँ रेसिपी की तरफ। मैंने ले लिया है 4 कप मैंने लिया है बेसन, अगर मेजरिंग में लें। और आधा किलो है जी 500 ग्राम मैंने लिया है बेसन, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, कड़वा ना हो। 1 टीस्पून नमक ले लिया है। 2 टेबलस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग पाउडर और अच्छे से इन सब चीज़ों को कर लेंगे मिक्स। और पानी मैंने ले लिया है तकरीबन 1.5 कप और थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा बैटर हमने तैयार कर लेना है। अगर आप चाहें तो हाथ की मदद से भी ये बैटर बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हैं। ये देखिए थोड़ा थोड़ा ही पानी आपने लेना है, ज़्यादा पानी एकदम से हम नहीं ऐड करेंगे। कुछ बेसन ज़्यादा पानी लेते हैं, कुछ कम लेते हैं। तो हमें स्मूथ सा इसका एक बैटर बनाना है, जैसा कि केक का बैटर हम बनाते हैं उस तरह से हमने बैटर तैयार कर लेना है। बहुत अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। पहले तकरीबन 1.5 कप पानी पूरा ही लग जाएगा इसमें। ये देखें पूरा ही पानी मैंने जो है वो ऐड कर दिया है इसमें 1.5 कप। और एक ही डायरेक्शन में मैं इसको बीट करती जा रही हूँ ताकि इसमें अच्छी सी एयर बन जाए और ये लाइट हो जाए। और देखें इसका कलर भी बेसन का चेंज हो गया है। ये देखें, ये आपने रखना है ध्यान कि एक ही डायरेक्शन में इसको बीट करना है। बैटर अब हमारा तैयार है। अब 15 मिनट के लिए मैं इसको रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। तो 15 मिनट बाद हम अपने बल्ले तैयार करेंगे। तो यहाँ पर जी मैं आपको एक तरीका ये बताऊँगी कि हम स्टीम के साथ बनाएंगे। एक कढ़ाई मैंने ले ली है, उसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ, उसको गर्म होने के लिए छोड़ दूँगी और मीडियम फ्लेम हमने रखना है। अगर आपके पास स्टीमर है तो उसके साथ तो आप बहुत ही बेहतरीन बना सकते हैं, इस तरह से भी बहुत बेहतरीन बनेंगे इंशाल्लाह ताला।
तो ये देखें जी 15 मिनट हो चुके हैं। एक दफ़ा फिर 2-3 मिनट के लिए मैं इसको बीट कर लूँगी बेसन को, ताकि अच्छे से इसमें एयर बन जाए। बहुत ही स्मूथ और ज़बरदस्त बैटर जो है वो तैयार हुआ है हमारा। यहाँ पर मैंने छोटे जो मिनी कप केक हैं उसकी ट्रे ले ली है। आपके पास अगर कोई कटोरियाँ हैं, कोई भी चीज़ आप ले सकते हैं। और इसको मैं ग्रीस कर लूँगी, ऑयल के साथ अच्छे से ग्रीस करना है, ताकि निकालने में हमें कोई मुश्किल ना हो। तो अब मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें तकरीबन 1-1 टेबलस्पून बैटर जाएगा। इस तरह से फिल करके उधर दूसरी तरफ हमारा पानी गर्म हो चुका है। एक स्टैंड ले लेंगे और स्टैंड का आपने ये ध्यान रखना है कि इतना ऊँचा होना चाहिए कि जो ट्रे हम रखेंगे उसके साथ पानी टच ना करे। इस तरह से रख के ऊपर से ढक दें। तकरीबन 4 से 5 मिनट में ये भल्ले जो हैं बहुत ही बेहतरीन बनकर तैयार हो जाते हैं। और ये देखें जी बहुत ही ज़बरदस्त टीम बनी हुई है और बहुत ही ज़बरदस्त बन चुके हैं हमारे भल्ले। नज़र आ रहे हैं हमारे, तकरीबन 4 मिनट में ये भल्ले तैयार हो गए हैं। अब मैं छुरी की मदद से आपको दिखाऊंगी कि ये अंदर से कितने पके हुए हैं, कोई कच्चापन नहीं है, बिल्कुल भी बेसन छुरी के साथ नहीं लगा। अब साइडों से छुरी से आराम से हम हटा लेंगे इसको, और ठंडा करके आप निकालें तो जल्दी निकल आते हैं। तो जी दूसरा तरीका ये है कि ये मेरे पास है केक पॉप्स मेकर है मेरे पास। इसमें मैं बनाऊंगी बहुत ही बेहतरीन छोटे-छोटे बल्ले बनकर तैयार होंगे। इस तरह से मैं इनको बेक कर लूँगी। अगर आप चाहें तो ओवन में भी बेक कर सकते हैं, स्टीम भी कर सकते हैं, कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। अगर आप नीचे नमक की लेयर लगा लें, स्टैंड रखें, ऊपर ये ट्रे रखें, तो बेहतरीन आपके बेक हो जाएंगे। रिज़ल्ट जो है वो एक जैसा ही आएगा इंशाल्लाह ताला। बहुत ही अंदर से सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेंगे और अंदर तक पके हुए होंगे। ये देखिए इस तरह से मैं इनको भर लूँगी। ये भी तकरीबन 4 से 5 मिनट में बनकर बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं और बहुत ही मज़े के होते हैं। ये देखें बहुत ही बेहतरीन ये बल्ले बनकर तैयार हो गए हैं। और झटपट आप इनको बनाते जाएं और रखते जाएं। जब ठंडे हो जाएं तो आप इनको फ्रीज़ कर लें। एयर टाइट बॉक्स में आप रख के फ्रीज़ कर सकते हैं, ज़िपलॉक बैग्स में भर के रख सकते हैं, या कोई भी अगर आम थैली है आपके पास तो उसके अंदर भी आप इनको डाल के अच्छी तरह से ऊपर से गिरा लगा दें, ताकि अंदर हवा ना जाए, तो भी ये महफूज़ रह सकते हैं। ये देखें बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाइट बने हैं ये। और जी फ्राई भी कर सकते हैं, ये भी मैं ऑप्शन आपको दिखा रही हूँ। अगर आप फ्राई खाना चाहते हैं, भल्ले पसंद करते हैं, वो तो उन लोगों के लिए है कि जो ऑयल नहीं यूज़ करना चाहते। तो अगर आप ऑयल के साथ फ्राई करके खाना चाहते हैं तो यही बैटर के साथ आप इस तरह से फ्राई करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त, बाज़ार से बहुत ज़्यादा अच्छे ये भल्ले घर पर बनते हैं। कोई भी ये यकीन नहीं करेगा कि आपने घर पर तैयार किए हैं। बहुत ही सॉफ्ट अंदर से होते हैं, बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। ये देखें जी, मैं 2-3 मिनट तक आपने एक साइड से पकाना है और फिर 2-3 मिनट तक आपने दूसरी साइड से पकाना है। फ्लेम आपने रखना है दरमियानी, जो है आँच इसकी रखनी है। बहुत हाई नहीं रखना, बहुत लो नहीं रखना, कि ये जो है सारा ऑयल जो है अपने अंदर एब्ज़ॉर्ब कर ले। तो ये देखें जी 6 से 7 मिनट में ये भल्ले हमारे फ्राई होकर तैयार हो गए हैं। इनको अच्छे से करना है ठंडा, तो फिर हम इनको ज़िपलॉक बैग्स में भर के फ्रीज़ होने के लिए रख देंगे। तो ये देखें जी सारे भल्ले हमारे तैयार हैं, तीनों किस्म के जो हमने तैयार किए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहे हैं और जी झटपट हमने तैयार कर लिए हैं। मैं अब इनको काट के आपको इसका अंदर का टेक्सचर दिखाऊंगी। ये देखें कितना ज़बरदस्त टेक्सचर है इसका, जैसे कप केक्स होते हैं इस तरह से, बहुत ही अंदर तक पके हुए हैं ये, बहुत ही ज़बरदस्त हैं। ये देखें, ये जो है जो हमने बेक किए हैं वो भी बहुत ही ज़बरदस्त बने हैं। अब ज़िपलॉक बैग्स में हम इनको भर लेंगे और जितनी हमें ज़रूरत होगी उतने हमने निकालने हैं। नीम गर्म पानी में इनको डाल देना है 5 से 10 मिनट के लिए। जब ये पानी अच्छे से सोक कर लें, सॉफ्ट हो जाए, तो बस आपने दही ले लेना है, पानी से निकाल के अपने भल्ले तैयार कर लेने हैं। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। मेरी ये कोशिश होती है कि मैं आसान से आसान रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँ। पहले मैं खुद ये ट्राई करती हूँ, अगर परफेक्ट हो तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो अब जी आते हैं टमाटरों की तरफ। टमाटर सस्ते हुए हैं बहुत ही, और यहाँ पर टमाटर सेव करने का बहुत ही आसान तरीका है। आपने अच्छे से इनको वॉश कर लेना है। कुछ तो हम ऐसे ही इनको जैसे ये हैं अच्छे से वॉश करके एयर टाइट में जार में या आपने ज़िपलॉक बैग में भर के इनको फ्रीज़ कर लेना है। जितनी आपको ज़रूरत है उतने टमाटर आप निकालें और उनको यूज़ कर लें। तो यहाँ पर मैंने जो है ब्लेंड करके जो मैं रखूँगी टमाटरों को, यहाँ पर मैंने लिए हैं, जितनी आपको ज़रूरत है उतने आप टमाटर ले लें। थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के आपने इनको अच्छे से पेस्ट बना लेना है। और अगर आप ज़्यादा टाइम रखना चाहते हैं तो थोड़ा-सा इसमें 1 टीस्पून के करीब आपने सिरका ले लेना है। वरना 1 माह के लिए कुछ भी ना आप अगर आप इसमें ऐड करें तो ज़रूरत नहीं है। आपने अच्छे से पेस्ट बना लेना है, और अगर आप चाहें तो इस पेस्ट को भी आप इसी तरह मोल्ड्स में या क्यूब्स वाले किसी भी ट्रे में आप इस तरह से जमा के क्यूब भी रख सकते हैं। लेकिन मैं आज जो है इसमें ऐड करूँगी जो है ज़िपलॉक बैग्स में भरूँगी, और जितनी आपको ज़रूरत होगी
अच्छे से ये टूट जाते हैं। जितनी आपको ज़रूरत है उतना आपने तोड़ लेना है और यूज़ कर लेना है। ये देखिए इस तरह से मैं इकट्ठा ही इसको डाल दूँगी और अच्छे से हम इसको फ्रीज़ कर लेंगे। जमने के बाद जितना आपको ज़रूरत है आप तोड़ें और अपने सालन वगैरह में या किसी ग्रेवी में किसी चीज़ में भी आपको यूज़ करना है तो आप आराम से ये यूज़ कर सकते हैं। ये देखें, अच्छे से हमने भर लेना है और इसको भी हम ओवरनाइट के लिए रख लें या 5 से 6 घंटे आपने पहले इनको फ्रीज़ कर लेना है। फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि ये कितने ज़बरदस्त फ्रीज़ होते हैं और बिल्कुल आराम से ये टूट भी जाता है जितना आपको ज़रूरत है। अच्छे से बंद कर लेंगे और फ्रीज़ होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखें जी, ये हमने अच्छे से टमाटर भर लिए हैं और टमाटर रमज़ान में हो सकता है बहुत ज़्यादा महँगे हो जाएँ तो आप ज़रूर सेव कीजिएगा टमाटरों को। तो यहाँ पर ये वाले मैंने जो है इनको वॉश करके तो मैं इनको भर लूँगी ऐसे ही एज़ इट इज़ ही जैसे ये हैं। तो अच्छे से आपने वॉश ज़रूर करने हैं ताकि बाद में हमें कोई मुश्किल ना हो, हम निकालें और जो है जहाँ पे हमने सालन में या किसी चीज़ में यूज़ करने हैं तो हम यूज़ कर सकते हैं। और टमाटर आप जो है ढेर सारे फ्रीज़ करके रख लें क्योंकि रमज़ान में हो सकता है महँगे हो जाएँ। ये देखें इस तरह से हमने इनको ज़िप-लॉक बैग में भर के रख लेना है। इस तरह से ये है कि जगह कम लेते हैं, बॉक्स में अगर हम रखते हैं तो जगह ज़्यादा घिर जाती है। तो यहाँ पर देखें जी ये हमारे टमाटर जो हैं अच्छे से फ्रीज़ हो चुके हैं, बहुत अच्छे से जम चुके हैं। तो इस तरह से ही इनको रहना चाहिए। अगर ये घुल जाएँ, घुले रहें तो वो उस तरह से ख़राब होने का बहुत खतरा होता है। ये देखें बहुत आराम से ये टूट रहे हैं टमाटर जो हमने पेस्ट बनाया है। तो आपको जो है जितनी ज़रूरत है आपने उतना तोड़ना है और ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर जी अब आएँगे गाजरों की तरफ। गाजरें बहुत ही अच्छी हैं, जो सीज़न की गाजरें हैं, बहुत ही रेड वाली जूस से भरी हुई। तो ये मैं ज़रूर सेव करती हूँ क्योंकि फिर आगे चल के गाजरें आती रहती हैं लेकिन वो कलर, वो जूस उसमें नहीं बिल्कुल भी होता। टेस्ट भी बहुत ही बुरा होता है, वो अच्छा टेस्ट नहीं होता। तो ये मैं ज़रूर रखती हूँ गाजरें क्योंकि कई दफ़ा रमज़ान में भी दिल चाहता है कि खीर बना लें या गाजर का हलवा बना लें या ईद पर ज़रूर आप गाजर खीर बनाएँ, बहुत ही मज़े की लगती है। तो गाजरें अब ख़त्म होने वाली हैं। तो ये मैं फ्रीज़ करती हूँ, ज़रूर फ्रीज़ करती हूँ ये। और अगर आपने स्प्रिंग रोल्स में आपने ऐड करनी है तो भी आप उस तरह से कट करके आप रख लें। इस कटिंग में भी क्रश की हुई आप भी इस तरह से भी आप रख सकते हैं। जो स्प्रिंग रोल में है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर जी ये गाजरें मैं ज़िप-लॉक बैग में भर के रख लूँगी और ये जो गाजरें मैं रख रही हूँ ये आप 6 माह तक इनको फ्रीज़ कर सकते हैं। मतलब ये कि पूरी गर्मियाँ आप इनको यूज़ कर सकते हैं, तो जितनी आप फ्रीज़ कर सकते हैं उतनी आप कर लें। ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त कलर जूस से भरी हुई गाजरें हमारी जो रेडी हैं फ्रीज़ होने के लिए। तो जी अब बारी आती है गोभी की। बहुत ही ज़बरदस्त फ्रेश गोभी है। इसको मैंने कट करके अच्छे से वॉश कर लिया था, छलनी में ऐड कर दिया था ताकि अच्छे से इसका पानी निकल जाए। तो ये भी मैं ज़रूर रखती हूँ, फ्रीज़ करती हूँ क्योंकि सीज़न की गोभी बहुत ही अच्छी पकती है। वैसे तो पूरा साल ही मिलती रहती है गोभी, लेकिन ये जो अब वाली गोभी है ये बहुत ही अच्छी फ्रेश और मज़ेदार बनती है। तो ये भी मैं ज़रूर रखती हूँ फ्रीज़ करके, जब आपका जी चाहे तो आपने निकाली और पका ली। और क्योंकि गर्मियों में जब हम सब्जियों से तंग पड़ जाते हैं तो हमारा जी चाहता है कि हम कुछ चेंज बनाएँ। सर्दियों वाली जो सब्जियाँ वो हमें याद आती हैं, तो इस वजह से मैं ये ज़रूर फ्रीज़ करके रखती हूँ ताकि हम निकालें और जल्दी से बना लें। ये देखें इस तरह से मैं इनको भी ज़िप-लॉक बैग में भर लूँगी। और जो है आपने इनको धोना ज़रूर है, वॉश ज़रूर कर लेना है ताकि हम निकालें और बना लें। बस हमने इसको फिर बाद में वॉश किया तो ये बिल्कुल अजीब-सी हो जाएगी, वॉश हमने नहीं करना, ना ही हमने इनको डीफ्रॉस्ट करना है। जैसे ही आपको ज़रूरत है आपने मसाला बनाया, गोभी ऐड कर दी बस फ्रीज़र से निकाल के। आपने बिल्कुल भी इसको बाहर नहीं रखना, पानी छोड़ जाएगी और इसकी शक्ल अच्छी नहीं रहेगी और इसमें कुछ भी नहीं जाएगा, सिर्फ़ हमने इसको वॉश करके सुखा लिया है और अब ये देखें जी ये फ्रीज़ होने के लिए गोभी जो है हमारी ये तैयार है। और यहाँ पर जी अब बारी आती है पालक की। पालक जो है पालक में इसको बॉयल करके और अगर हमने पकाने के लिए फ्रीज़ करनी है तो बॉयल करके मैं इसको पीस के वो मैं उस तरह से मैं फ्रीज़ कर देती हूँ और छोटे-छोटे पोर्शन आप बना लें, जितनी आपको ज़रूरत है उतना आपने फ्रीज़ कर लेना है, उस तरह से आप इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसको कट करके वॉश कर लिया है, छलनी में डाल दिया है और अब मैं इसी तरह से ये रखूँगी पकौड़ों के लिए। और ये देखें आप बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, इसी तरह से आपने इसको रख लेना है और यही कि आपने पहले नहीं निकालना। जैसे ही आपने अपना पेस्ट बनाना है जो आपने पकौड़ों वाला, उसमें आपने जैसे ही ऐड करनी है आपने निकाली और ऐड कर ली और ये बिल्कुल वैसे ही आपको लगेगी कि जैसे फ्रेश ही आपने कट करके ऐड की है। और ये भी हमारा काम एक ख़त्म हो जाएगा कि आपको इसमें भी मुश्किल नहीं होगी कि पालक लानी है, कट करनी है, वॉश की हुई आपने इस तरह से पैकेट बना के रख लेने हैं। ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त रहती है, कलर भी बिल्कुल ख़राब नहीं होता। सिर्फ ये है कि बर्फ़ बनी हुई अच्छी होनी चाहिए, ये नहीं हो कि अच्छे से फ्रीज़ ना हो। तो यहाँ पे ये कुछ मटर हैं, अभी मैं और मटर लाऊँगी, उनको मैं फ्रीज़ करूँगी। तो मटरों को मैंने ऐसे ही इसमें
एयर टाइट बॉक्स में मैंने इनको डाल दिया है। तो जितनी आपको ज़रूरत होते हैं निकल आते हैं, इनका ये नहीं है कि ये निकलेंगे नहीं। चम्मच की मदद से या हाथ अच्छे से वॉश करके आपने निकाल लेना। इनको भी मैंने वॉश करके इसी तरह से बॉक्स में ऐड किया है। तो यहाँ पर जी ये कुछ चंद तैयारियाँ मैंने आपके साथ शेयर की हैं। ये कुछ चीज़ें वेजिटेबल्स आप इनको आप रख लें तैयार करके, तो रमज़ान में रोज़े में रोज़ा रखा हुआ हो तो आपको बहुत ही आसानी लगेगी। हमने इबादतें करनी है, रहमतों और बरकतों का महीना है, लेकिन अल्लाह ताला की नेमतें भी हमने एंजॉय करनी है। इफ्तार में, सहरी में हमने खाना भी है। तो यहाँ पर जी ये हमारी तैयारी जो छोटी-सी तैयारी है, वो मैंने आपके साथ शेयर की है और मेरी ये कोशिश है कि मैं इंशाल्लाह आगे चल के भी आपके साथ अपनी सारी तैयारियाँ जो हैं वो शेयर करूँगी। तो ये सब चीज़ें फ्रीज़ हो जाएँगी और इनका कलर चेंज नहीं होगा इंशाल्लाह ताला, बहुत ही फ्रेश रहती हैं। आपने लहसुन और अदरक का पेस्ट इसी मेथड के साथ आपने फ्रिज में रखना है, फ्रीज़ नहीं आप करेंगे, फ्रिज में रखेंगे। ये तो आप पूरा साल आप 1 माह का रख दिया करें, फिर आगे चल के 1 माह का रख दें, आपके लिए बहुत ही आसानी होगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और बस जी अल्लाह पाक से यही दुआ है कि अगर अल्लाह पाक ने चाहा ज़िंदगी और सेहत ने साथ दिया तो अगली वीडियो में मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखें, अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।